रिमझिम बारिश हो रहा है और हम जा रहा है से ये हम है, ये देखो इतने बारिश हो रहा है। अरे इस बारिश में हम कैसे पैदल पैदल घर जा रहा है। आज गणेश चतुर्थी था। गणेश चतुर्थी में आज मराठी ड्रेस में स्कूल आना पड़ा था हमें। ये देखो, और ये देखो बाहर की सिचुएशन क्या कितना अच्छा है। वाओ, जस्ट वाओ, थैंक यू। हम घर जा रहा है अभी।